आइए दोस्तों, आज आपको दिखाते हैं पुराने टाइप के ट्रेन इंजन कैसे होते थे। ये होता है इसमें हीटर, जो कि सर्दी में हम चला लेते हैं हाथ वगैरह तापने के लिए। पर अभी गर्मी है तो हम चलाते हैं क्या, अपना पंखा। खिड़की खुली है, जब गाड़ी चलेगी तो ठंडी ठंडी हवा आएंगी। इसके अलावा ये सब हो गया हमारा स्पीड देखने वाला। ये सब हमारे गाड़ी के चलाने के लिए जो भी चीजों की इम्पोर्टेंट चीजें होती हैं। आगे अपना लाल सिग्नल। ये हमारी सीट, इसमें सीट बढ़िया वाली, बढ़िया का मतलब है सही वाली दी गई है। इससे भी गंदी सीट दी जाती है, वरना पुराने इंजनों में बता रहा हूँ। जो नए इंजन है वो तो सही रहते हैं, उनमें ऐसी कोई खास दिक्कत नहीं होती है ना। और अपना तौलिया साथ में, क्योंकि अभी गर्मी है, जहाँ भी गाड़ी खड़ी होगी तो पसीने में नहा जाएंगे, तो नहाने से पहुंचने के लिए अपने लिए तौलिया रखा हुआ है। पुराने इंजन में ये सब होता है। बाकी तो नए इंजन में अच्छी फैसिलिटीज होती हैं, वो भी किसी दिन आपको दिखाया जाएगा।